हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कॉमन प्रॉब्लम के बारे में जो कि हर एप्पल यूज़र के साथ में कभी ना कभी आई ज़रूर होती है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, जब भी आप नया आईफोन ख़रीदते हैं तो सबसे मेजर जो प्रॉब्लम आती है वो आती है हमारे रिंगटोन की। जब भी आपको कोई कॉल करता है तो फ़ोन की रिंगटोन एकदम स्लो साउंड करती है, मीन्स पूरी प्रॉपर लाउडली साउंड नहीं कर पाती। तो इसमें जस्ट एक कॉमन प्रॉब्लम, एक ऑप्शन है जो कि एक्टिवेट रहता है, जस्ट उसको हमें ऑफ़ करना पड़ेगा। तो कैसे ऑफ़ करेंगे, चलिए आज इस वीडियो में बात करते हैं और वीडियो कंटिन्यू करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास मेरा आईफोन है जो कि मैंने अभी लेटेस्टली बाय किया है और इसमें भी सेम प्रॉब्लम मेरे साथ भी आई थी। तो तभी मेरे को भी ख्याल आया कि यार जब मुझे ये प्रॉब्लम आई है तो मे भी किसी न किसी के साथ और आई होगी। तो मैंने यूट्यूब पे काफ़ी चीज़ें सर्च की, मुझे नहीं मिला। बाद में मैंने कस्टमर केयर में पता किया, 2 जगह पढ़ा, तब जाके मुझे ये फ़ीचर्स के बारे में पता लगा। ये फ़ीचर जब पता लगा तो इसको एक्टिवेट करने के लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो में चलते हैं। पहले आप होम पेज पे जाएंगे, उसके बाद सेलेक्ट सेटिंग करेंगे। सेटिंग को सिलेक्ट करने के बाद में फेस आईडी एंड पासकोड में जाएंगे। उसके बाद में अपना पासकोड डाल के एंटर करेंगे तो ये स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। इसमें एक फ़ीचर होगा अलर्ट। तो आप यहाँ पर जैसे पासकोड एंटर करके आगे बढ़ेंगे तो कुछ ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर जो ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है वो अलर्ट यूज़र करके एक ऑप्शन होगा, उसको जस्ट ऑफ कर देना है, जिससे कि आपका ये साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो कैसा लगा आज का वीडियो? अगर ये प्रॉब्लम आपको सॉल्व हो गया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें फॉर लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स के लिए।